नमस्कार, थर्मोडायनेमिक्स की PYQ क्वेश्चन सीरीज चल रही है और हम देख रहे हैं सेकंड सॉर्ट ऑफ दिस PYQ सीरीज। गेट 2025 का ये क्वेश्चन है रिसेंट। कह रखा है एक हीट पंप, कोई भी क्वेश्चन आए सबसे पहले हीट पंप, हीट इंजन या फिर कुछ भी आए तो आप ये बना दीजिए। सी यहाँ मैं सर्कल बना रहा हूँ, जबकि क्या है ये साइक्लिक, तो साइक्लिक को रिप्रेजेंट करते हैं सर्कल से, रेक्टेंगल से नहीं, राइट। हीट पंप, दिस इज हीट पंप। हीट पंप मीन्स क्या है कि इसको गर्म करेगा, राइट। कह रहा है एक हीट पंप रिवर्स कार्नोट, रिवर्स कार्नोट फॉर हीट पंप। तो हीट पंप की सीओपी रिवर्स कार्नोट से क्या हो जाएगी, टी हायर अपॉन टी हायर माइनस टी लोअर। क्वेश्चन में जो जो कह रहा है उसको इंप्लीमेंट करते जाओ। सो हमने पहले का हीट पंप हमने डायग्राम बना दिया, देन ऑपरेटिंग ऑन रिवर्स कार्नोट साइकिल, तो इसका मतलब ये एम्प्लीफाई होगा। देन मेंटेन एक्सटीरियर टेम्परेचर 300 केल्विन इनसाइड ए ऑडिटोरियम, इसको 300 केल्विन पे मेंटेन कर रहा है, राइट। रिसीव हीट फ्रॉम एम्बिएंट एयर, द एम्बिएंट एयर टेम्परेचर इज 280 केल्विन, दिस इज 280 केल्विन, राइट। हीट लॉस फ्रॉम द ऑडिटोरियम इज 50 किलोवाट, यहां से 15 किलोवाट हीट लॉस हो रही है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसका ये टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए यहां से 15 किलोवाट हमें हीट देनी पड़ेगी, राइट। द पावर कंजम्पशन ऑफ द हीट पंप इन किलोवाट, यहां पे W पूछा है, राइट। सी दिस इज एप्लीकेबल, बट दिस इज फॉर रिवर्स कार्नोट एंड इन जनरल व्हाट, Q supplied upon W, this upon this, this is COP. So we will compare these two. So Q supplied is 15 kilowatt divided by W is equal to higher is 300 upon 20, this minus this, right. So this is also 15 kilowatt, this, so W will be 1 kilowatt, very simple, right. So this is from 2025 and it's very simple question actually.